आप स्क्रीन पे देख सकते हो एचपी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर नोटिस। तो हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के द्वारा जूनियर ऑफिस असिस्टेंट आईटी पोस्ट कोड 817 के जो स्टे लगा था उसको हटा दिया गया था। तो इसके लिए जो है टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए यहाँ पे न्यू डेट जो है अनाउंस कर दी गई है। इसके लिए नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर के द्वारा। तो यहाँ पे देख सकते हो जो यहाँ पे पहले पे यहाँ पे प्रीवियस डेट्स यहाँ पे रखी गई थी, जिनका यहाँ पे स्किल टेस्ट 27/8/2021 को रखा गया था। अब न्यू डेट जो है उनकी 1/2/2022 को रखी गई है। और जिनका टाइपिंग टेस्ट यहाँ पे 28/8/2021 को था, उनका यहाँ पे 2 फरवरी 2022 को यहाँ पे रखा गया है। और 31/8/2021 को था जिनका, उनका भी यहाँ पे 3/2/2022 को रखा गया है। और जिनका टाइपिंग स्किल टेस्ट यहाँ पे 1/9/2021 को था, अब उनके लिए जो है 4/2/2022 यहाँ पे रखा गया है। और नेक्स्ट यहाँ पे जिनका 2/9/2021 को था, उनकी यहाँ पे जो है 5/2/2022 को यहाँ पे रखा गया है। और 3/9/2021 वालों का 7/2/2022 रखा गया है। और 4/9/2021 के लिए जिनका रखा गया था, उनका 8/2/2022 यहाँ पे रखा गया है। और 5/9/2021 वालों का अब यहाँ पे 9/2/2021 यहाँ पे रखा गया है। और 6/9/2021 वालों का यहाँ पे 10/2/2022 यहाँ पे रखा गया है। और 7/9/2021 वालों का यहाँ पे 11/2/2022 यहाँ पे रखा गया है। और 8/9/2021 वालों का यहाँ पे 14/2/2022 यहाँ पे रखा गया है। और 9/9/2021 वालों का यहाँ पे 15/2/2022 यहाँ पे रखा गया है। और जिनका 10 सितंबर 2021 को था, उनका 17 फरवरी 2022 को रखा गया है। और 13 सितंबर 2021 वालों का यहाँ पे जो है 18 फरवरी 2022 को यहाँ पे रखा गया है। और 14 सितंबर 2021 वालों का यहाँ पे 19 फरवरी 2022 यहाँ पे रखा गया है। और 15 सितंबर वालों का जो है 2021 में जिनका था, उनका यहाँ पे 21 फरवरी 2022 रखा गया है। और जिनका जो है 16 सितंबर 2021 रखा गया था, उनका अब यहाँ पे 22 फरवरी 2022 को रखा गया है। और जिनका टाइपिंग स्किल टेस्ट जो है 17/9/2021 को था, उनका अब 23/2/2022 को यहाँ पे रखा गया है। और जिनका 18 सितंबर 2021 को था, उनका अब 24 फरवरी 2022 को यहाँ पे रखा गया है। तो हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर की ओर से जो है नोटिफिकेशन जारी की गई है। तो फ्रेंड, हिमाचल प्रदेश के इसी तरह के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।